वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर साजिद हुसैन, अल शिफा वेटनरी क्लिनिक टंडोजाम। लकवा वाले कबूतरों के लिए बेहतरीन और आसान इलाज। पोलियो वैक्सीन के कतरे दिन में 1 मरतबा देने हैं, 2 कतरे देने हैं और ये 5 दिन तक अमल करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपका परिंदा 5 दिन के अंदर बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। ये देखें, ये मेरा एक परिंदा था, इसको लकवा लग गई थी, आपने वीडियो में देखा है। मैंने इसका 5 दिन इलाज किया है, पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाए हैं और ये बिल्कुल ही ठीक हो गया।